नमस्कार दोस्तों, मैं विक्रांत आप सभी लोगों के एक्सेटेक्स क्लासेस पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इलाहाबाद हाई कोर्ट भर्ती 2017 के बारे में और दोस्तों उसमें भी स्पेशली ग्रुप सी के बारे में बात करूंगा मैं, क्योंकि दोस्तों आप लोग जानते हैं टाइपिंग टेस्ट अब आने वाला है, जिसका रिजल्ट दोस्तों आप लोगों का 24 मई को लगभग आ गया था। और दोस्तों इसी सोच के रिजल्ट दिया गया था क्योंकि जून में कोर्ट बंद रहता है, इसीलिए जून की और जुलाई तक आप लोगों को टाइम दे दिया जाएगा। लगभग 1.5-2 महीने आप लोगों को मिल गए, ठीक है। तो दोस्तों काफी ज्यादा संभावना है कि जुलाई के अंतिम सप्ताह में आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट करा लिया जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों को टाइपिंग टेस्ट के लिए स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए और दोस्तों ओवरऑल स्टेज 1 और स्टेज 2 को मिलाकर के कट ऑफ कितनी जाएगी, सिलेक्शन कट ऑफ जो फाइनल कट ऑफ बनेगी वो कितनी जाएगी, और दोस्तों इसमें मतलब 50 नंबर की जो टाइपिंग टेस्ट होगी तो आप लोगों को कम से कम इसमें कितना स्कोर करना है। और दोस्तों सबसे बेसिक सवाल जो होते हैं बच्चों के दोस्तों वो ये है कि भैया बैक स्पेस की प्रॉब्लम क्या होती है और दोस्तों मैटर कैसा आएगा और कीबोर्ड कैसा होगा। तो ये सारी चीजें मैं आप लोगों को इसमें बताऊंगा। और मुझे नहीं लगता कि अगर आप लोग दोस्तों मेरी स्ट्रेटेजी फॉलो करते हैं तो आप लोग दोस्तों 45 प्लस से कम स्कोर करेंगे, ठीक है। 45 ही जाएगा, 45 एबव ही जाएगा आप लोगों का स्कोर। तो दोस्तों देखते हैं आखिर क्या स्ट्रेटेजी है और किस तरीके से इन चीजों से रिकवर होना है आप लोग को। दोस्तों सबसे पहली जो प्रॉब्लम आती है वो बैक स्पेस की प्रॉब्लम आती है। तो बैक स्पेस की प्रॉब्लम आके है क्या, तो आप लोग ध्यान से समझिए। तो बैक स्पेस की प्रॉब्लम होती है मतलब जैसे कि आपको कोई अगर एक वर्ड लिखना है, जैसे मान के चलिए आप लोगों को राम लिखना है, ठीक है, RAM लिखना था, पर आप लोगों ने लिख दिया दोस्तों SAM, ठीक है, SAM लिख दिया। तो दोस्तों इसमें अब क्या दिक्कत है, अब आप क्या करेंगे, इसे करेक्शन करने के लिए आप लोग बैक स्पेस दबाएंगे, ठीक है। आपको लिखना R था पर आपने लिख दिया S। आपको रियलाइज कब हुआ, जब आप M पर पहुंचे तो आपको रियलाइज हुआ कि भैया मेरा शब्द जो है वो गलत हो गया। और वहां पे जब एग्जाम हॉल में जब गलती होगी तो आप लोगों का प्रेशर बहुत ज्यादा होगा, और वहां पे जब आप बैक स्पेस दबाएंगे इसे और आप थोड़ी देखिए ये छोटा सा बढ़ता है, इसलिए अगर एस को अगर आप करेक्ट करने के लिए बैक स्पेस दबाएंगे तो दोस्तों 3 बार बैक स्पेस दबाएंगे तब आप इस पे एस पे पहुंचेंगे, ठीक है। 3 बार दबाने के बाद एस पर पहुंचेंगे, ठीक। उसके बाद फिर आप लिखेंगे, तो दोस्तों ये जो टाइम भी जाएगा और ऊपर से क्या होगा आपके बैक स्पेस की नंबर ऑफ बहुत ज्यादा बैक स्पेस दब जाएंगे। तो दोस्तों इससे किस तरीके से बचना है, ये जो छोटा शब्द था मैंने एग्जांपल के लिए बता दिया। मान के चलिए वहां पे कोई लंबा वर्ड आ गया, फैक्ट्री आ गया, अननेसेसरी आ गया, और दोस्तों आपका पहला या दूसरा कैरेक्टर गलत हो गया और आप उसे करेक्ट करने के लिए बैक स्पेस जब दबा रहे हैं तो दोस्तों वहां पे क्या होगा, आप लोगों को बैक स्पेस के साथ साथ एक्यूरेसी की भी पेनल्टी भुगतनी पड़ेगी, ठीक है। ये सारी चीजें आप लोगों को इफेक्ट तभी करती हैं जब आप दोस्तों इस तरीके से काम करते हैं। अब आपको बचना कैसे, तो दोस्तों वहां पे क्या होगा, आप लोगों को थोड़ा ध्यान रखना है, जैसे कि आप लोग टाइपिंग कर रहे हैं ज्यादा फास्ट नहीं करना है। मान के चलिए आप लोग घर पे दोस्तों 40 स्पीड आती है तो वहां पे आप मिनिमम निकालिए कितने, 30 ही तो निकालिए। तो आप आराम से करिए, देखिए घर पे कि आप लोग आराम से करते हैं तो आपकी कितनी स्पीड आ रही है। अगर दोस्तों आप लोग आराम से करते हैं तो भी मुझे नहीं लगता कि आप लोगों की दोस्तों 35 प्लस से कम स्पीड आती होगी। तो अगर आप लोग 35 प्लस आ रही है तो उसमें आप लोग क्या करें, ध्यान से जरा टाइप करिए। जैसे आपने आर गलत कर दिया तो आप आर उसी वक्त सही कर दीजिए, बैक स्पेस दबा करके एस लिख देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, एक ही बार बैक स्पेस दबा। पर दोस्तों अगर आप क्या हुआ, जैसे यहाँ पे पहुंच गए तब आपको रियलाइज हुआ कि भैया एस तो सही करना था, आर है वहां पे, तब ये गलती ज्यादा हुई, तब बैक स्पेस का इफेक्ट करता है, ठीक है। ये प्रॉब्लम होती है बैक स्पेस की। बैक स्पेस दबाया जा सकता है, ऐसी भी बड़ी बात नहीं है, सभी दबाते हैं। जो टाइपिंग करने बच्चे आए हुए हैं वो सब बैक स्पेस दबाते हैं। पता होता क्या है, होता ये है जब आप लोग टाइपिंग टेस्ट देने के लिए जब पहुंचते हैं सुबह सुबह बच्चे जब मिलते हैं अलग अलग जगह के, तो दोस्तों वो ये कहते हैं कि भाई मैंने बैक स्पेस दबाया था पिछली बार, इसकी वजह से मैं डिस्क्वालीफाई हो गया। तो आप लोग और ज्यादा डर जाएंगे, और अगर आप एक बार ही बैक स्पेस दबाते हैं पेपर में तो दोस्तों आप लोग उस वक्त काफी ज्यादा मेंटली प्रेशर में होंगे, ठीक है, काफी ज्यादा प्रेशर होता है। तो मैंने भी टाइपिंग टेस्ट दिया, मुझे पता वहां पे क्या होता है, बैक स्पेस जब ज्यादा दब जाते हैं तो दोस्तों ये लगता है कि भैया हमारे लिए बना नहीं है, अब चलो यहाँ से चल रहे हैं, कुछ नहीं होने वाला। उस टाइम दोस्तों बहुत ही ज्यादा मेंटली कंडीशन खराब होती है। मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को बैक स्पेस से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हुई, क्योंकि दोस्तों आप लोग काफी ज्यादा लकी हैं कि आप लोग टाइपिंग टेस्ट तक पहुंचे हैं। जब दोस्तों टाइपिंग टेस्ट तक आप लोग पहुंचे हैं तो दोस्तों इसे पूरा करना भी आपकी जिम्मेदारी बनती है। लेकिन दोस्तों इसमें कुछ पढ़ना तो है नहीं, आप लोगों को क्या करना है, प्रैक्टिस करनी। जितनी ज्यादा आप लोग प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छा आप स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों बैक स्पेस की प्रॉब्लम आप लोगों की सॉल्व आउट हो गई होगी, ठीक है। बैक स्पेस दबाना है पर किस तरीके से यूज करना है ये भी मैं बता चुका हूं। अब दोस्तों बात आती है कि मैटर कैसा आता है। तो दोस्तों मैटर बिल्कुल ही सिंपल आता है, नॉर्मली स्टोरीज दी जाती हैं, तो दोस्तों स्टोरीज दी जाती है, पर वहां पे क्या होता है, हम लोग इतने प्रॉब्लम में होते हैं, मतलब मेंटली प्रेशर इतना ज्यादा होता है कि सिंपल मैटर भी काफी ज्यादा दिक्कत कर जाता है, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है,
घर पर प्रैक्टिस काफी ज्यादा करनी है। और प्रैक्टिस किससे करनी है मैंने आप लोगों को बताया, indiatyping.com वेबसाइट है, उस पर जाकर के आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि वहां पे दोस्तों बिल्कुल उसी पैटर्न पे टेस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं जैसे कि आप लोगों को एग्जाम हॉल में देखने को मिलेगा। उसके अलावा दोस्तों अब बात आती है कि कीबोर्ड कैसा मिलेगा। तो दोस्तों कीबोर्ड अच्छी क्वालिटी का मिलता है, आप लोगों को पता है मार्केट में एक कीबोर्ड आता है HP कंपनी का, तो दोस्तों उस वाले को लेकर के, और दोस्तों एक जैब्रॉनिक्स करके आता है, मतलब 150-200 रुपए में भी आ जाएगा। तो दोस्तों 2 कीबोर्ड से आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है। मान के चलिए आप लोगों को अच्छी कीबोर्ड मिल गई, तो मतलब आप लोग दोनों कीबोर्ड से कवर जब कर लेंगे, तो जहाँ दोस्तों सॉफ्ट कीज का आ जाए चाहे हार्ड कीज का आ जाए, तो दोनों को आप लोग कवर कर सकते हैं। ठीक है, दोनों से आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिए। तो दोस्तों इस तरीके से ये तीनों चीजों को आप लोग समझ गए होंगे कि इनका क्या रोल होता है और किस तरीके से ये चीजें से हम लोग बच सकते हैं। ठीक, अब दोस्तों बात आती है कि भैया हमें स्कोर कितना करना है, कितनी एक्यूरेसी रखनी है। तो दोस्तों आप लोगों को पता है इसमें जो मार्क्स हैं वो एक्यूरेसी बेस्ड मार्क्स मिलेंगे आप लोगों को। तो दोस्तों अगर आप लोग इंग्लिश में 95% एक्यूरेसी लाएंगे तो दोस्तों आप लोग कितना स्कोर मिलेगा। तो दोस्तों आप लोगों को जो मिलेगा स्कोर वो मिलेगा दोस्तों 23.75 मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, और दोस्तों 95 तो लाए जा सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। मैं तो दोस्तों और ऊपर की सोच रहा था, पर 95 काफी है। ठीक, और दोस्तों हिंदी में कम से कम, हिंदी में थोड़ी बच्चों को प्रॉब्लम है, तो हिंदी में दोस्तों 90% एक्यूरेसी कम नहीं सोचना है। जिनकी कम आ रही है तो अभी टाइम है, वो लोग अपना इंक्रीज कर लीजिए, प्रैक्टिस जितना करेंगे अपने आप इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जो आप लोगों को मार्क्स मिलेंगे दोस्तों वो मिलेंगे 22.50। ठीक, 22.50। अगर दोस्तों ओवरऑल मार्क्स की बात की जाए तो दोस्तों ओवरऑल आप लोगों के मार्क्स हो जाएंगे 40.25। ठीक है, 40.25। तो दोस्तों देख सकते हैं आउट ऑफ 50, तो दोस्तों काफी ज्यादा मार्क्स हैं आउट ऑफ 50। मान के चलिए आप लोगों का अगर 45 ही नंबर स्कोर कर रहे हैं 50 में, तो दोस्तों काफी है। अब दोस्तों ओवरऑल अगर कट ऑफ की बात की जाए तो दोस्तों ओवरऑल कट ऑफ आप लोगों की कम से कम दोस्तों 120, कम से कम सभी कैटेगरी के लिए मैं बता रहा हूं, कम से कम 120, आप इससे कम ना सोचिए, क्योंकि दोस्तों बच्चों के मार्क्स देख करके 120 प्लस भी चली जाए कुछ कहा नहीं जा सकता। ठीक है, तो 120 आउट ऑफ 150 इतना तो दोस्तों जा सकता है। देखिए मान के चलिए कि कम से कम जो बच्चों ने स्कोर किया है दोस्तों वो 80 नंबर वाले बच्चों को लगभग लिया गया है। ठीक है, तो 80 नंबर हैं, और अगर आप लोग दोस्तों इसमें लगभग 45-40 नंबर लेकर के आ रहे हैं, तो दोस्तों आप लोग इजीली कट ऑफ में क्वालिफाई कर जाएंगे। ठीक है, 120 के अप्रोक्स आसपास ही रहेगा कट ऑफ, इससे ऊपर नहीं जाना, क्योंकि ज्यादातर बच्चे क्या होता है टाइपिंग में ही फेल हो जाते हैं, टाइपिंग कम कर पाते हैं। तो दोस्तों कम से कम आप लोग 120 सोच कर चलिए, पर इतना जाएगा नहीं, कम से कम आपको इतना तो सोचना है। दोस्तों इसमें करना क्या, इसमें आप लोगों को बस अपने उंगलियों का कमाल दिखाना और कुछ नहीं करना है। जिस तरीके से मैंने आप लोगों को बताया उस पैटर्न को अगर आप लोग फॉलो करते हैं तो मुझे नहीं लगता कि आप लोग इतना स्कोर नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो ओवरऑल मार्क्स आप लोगों को इतने कम से कम 45 प्लस स्कोर करना, और ये किए भी जा सकते हैं। बस दोस्तों प्रैक्टिस करना, प्रैक्टिस आप लोगों को किस पे करना है, indiatyping.com वेबसाइट पर जाकर के आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, और दोस्तों फिर भी अगर आप लोगों को कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में या फिर मेरे व्हाट्सएप नंबर पे जो कि ऊपर शो हो रहा है वहां पर जाकर के आप मुझे पर्सनली भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ठीक है, किस हिसाब से रहेगा, अगर आप लोगों को नहीं समझ आया तो मैं आप लोगों की पूरी मदद करूंगा, क्योंकि दोस्तों मैं भी 1-2 बार टाइपिंग टेस्ट दे चुका हूं, तो मुझे पता है भाई क्या लेवल रहता है, किस तरीके से बच्चे क्या क्या प्रॉब्लम फेस करते हैं। तो सबसे ज्यादा जो डिस्क्वालीफाई होते हैं वो लोग हिंदी टाइपिंग टेस्ट में फेल होते हैं, तो आप लोगों को हिंदी की ज्यादा प्रैक्टिस करनी है, इसलिए मैंने हिंदी की जो एक्यूरेसी रखी है दोस्तों 90 रखी है। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं फिर, और दोस्तों वीडियो के लाइव क्लासेस भी चल रहे हैं हमारे रात 8:30 से 9:30 बजे तक। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं ज्वाइन किए तो दोस्तों ज्वाइन कर सकते हैं। लगभग दोस्तों आज 45वीं क्लास होगी, तो आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिएगा। और फिर भी आप लोगों को क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में यहाँ पर मुझे व्हाट्सएप नंबर पे आप लोग मुझसे सवाल पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं फिर, बाय बाय, टेक केयर।